नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर नितेश राज। आज हम आपको बताएंगे कि बहुत सारे लोगों का ये कंप्लेन होता है कि जब वो बैठे रहते हैं या आराम करते हैं तो ज़्यादा तकलीफ नहीं होती है, लेकिन जैसे ही चलना शुरू करते हैं या कोई काम करने लगते हैं या सीढ़ी चढ़ते हैं तो उनका सांस फूलने लगता है या बोलते हैं कि दम फूल रहा है या ब्रेथलेसनेस होने लगता है। तो ऐसा क्यों होता है, तो आज हम इस पर बात करेंगे। तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि कंसेप्चुअल चीज़ आप पहले समझ लें कि जैसे ही ऑक्सीजन जो है इंटर करता है हमारे नाक से होते हुए, ट्रैकिया से होते हुए लंग्स में आता है और फिर लंग्स में एल्वियोली जो होता है वहां पे एयर का जो है एक्सचेंज होता है। मतलब वहां से जो है ऑक्सीजन जो है चला जाता है ब्लड में और उसको हीमोग्लोबिन सक कर लेता है और वहां से कार्बन डाइऑक्साइड जो है निकल जाता है और हम उसको बाहर निकाल देते हैं। अब जो सक कर लिया है हीमोग्लोबिन, वो क्या होता है कि जो हार्ट है पंप करता है और वो ब्लड जो है चारों तरफ घूमता है, हमारे खून की नलियों में घूमता है और उसमें जो है हीमोग्लोबिन से अटैच ऑक्सीजन रहता है और वो ऑक्सीजन जो है हर जगह, हर एक सेल्स में, बॉडी के हर एक पार्ट्स में रिलीज होता है और जहां ऑक्सीजन की जरूरत है वहां मिलती है। तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस होता है। तो इस प्रोसेस में अगर कहीं गड़बड़ी होती है तो आपको जरूर जो है ब्रेथलेसनेस या शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होगा। क्या गड़बड़ी हो सकती है? 3 जनरल कंडीशंस हो सकते हैं। सबसे पहला, जो कि बहुत कॉमन है, सबसे पहला कि एनीमिया, खून की कमी। अगर खून की कमी है तो हीमोग्लोबिन कम होगा आपका। हीमोग्लोबिन कम होगा तो जो ऑक्सीजन को सक करना था, जो पकड़ना था, एल्वियोली से जो ब्लड में ऑक्सीजन आता है, तो हीमोग्लोबिन है ही नहीं, तो ब्लड में कम मात्रा में ऑक्सीजन रहेगा। हार्ट कितना भी पंप करेगा, लेकिन अगर हीमोग्लोबिन से अटैच ऑक्सीजन ही नहीं है, हीमोग्लोबिन ही कम है, तो फिर आपको जो एयर जो है, हवा की कमी होगी, ऑक्सीजन की कमी होगी। दूसरा होता है कि अगर आप ओवरवेट हैं, बहुत ज़्यादा वेट है, तो ऐसे भी जो है अगर नॉर्मल वेट अगर है और कुछ एक्स्ट्रा अगर वेट है तो आपको समझिए कि एक भारी जो है, आप कुछ पैकेट, अलग से कुछ पैकेट लेके चल रहे हैं, ये मान के चलिए। 60 केजी होना चाहिए, 90 केजी के हैं, 100 केजी के हैं। तो इस कंडीशंस में जनरल सी बात है कि आपको ब्रेथलेसनेस होगा, जो है सांस फूलेगा। तीसरा अगर हम कंडीशन पे गौर करते हैं तो तीसरा एक होता है कि अगर आपका स्टेमिना जो है, मतलब आप एक्सरसाइज कभी किए ही नहीं हैं, कभी भी आप एक्सरसाइज नहीं किए हैं या फिजिकल एक्टिविटी, साइकिलिंग, माइकलिंग, स्विमिंग, ये सब कुछ नहीं किए हैं और सडन एक दिन जो है आप दौड़ना शुरू करेंगे, तो ये जाहिर सी बात है कि आपको तकलीफ होगी और सांस फूलेगा। तो ये 3 बहुत कॉमन कंडीशंस हैं। एक तो कि एनीमिया, खून की कमी, दूसरा ओवरवेट और तीसरा है कि लैक ऑफ फिटनेस, फिटनेस सही नहीं है। अगर ये 3 चीजों में से अगर कुछ नहीं है, फिर भी सांस में तकलीफ हो रही है, तब सीरियस हो सकता है आपका कंडीशन। तब हम देखते हैं कि लंग्स के कारण हो सकता है, फेफड़े के कारण या हार्ट के कारण। अब लंग्स के कारण क्या हो सकता है? तो लंग्स के कारण सबसे कॉमन जो हम देखते हैं इनकाउंटर्ड होता है, दैट इज ब्रोंकियल एस्थमा। एस्थमा में देखते हैं कि एयरवे जो है नैरो हो जाता है, तो हवा की एंट्री जो है, ऊपर से जो हवा जाएगी उसकी एंट्री, ऑक्सीजन की एंट्री कम जाएगी। तो ऑक्सीजन की एंट्री कम जाएगी तो ऑक्सीजन कम जाएगा लंग्स में रहेगा कम, तो उसके थ्रू ब्लड में कम जाएगा, हीमोग्लोबिन से अटैच कम होगा, हार्ट कितना भी सर्कुलेट करेगा बट ऑक्सीजन की कमी होगी। ये ब्रोंकियल एस्थमा हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया, ये बहुत सारे हैं। जैसे इम्फाइसीमा एक कंडीशन होता है, वहां एल्वियोली में डैमेज होता है और एल्वियोली जो है लंग्स का जो एंड होता है, वो एल्वियोली, वहीं पे गैस का एक्सचेंज होता है, ऑक्सीजन जो है वहीं से जाता है ब्लड में, जो हीमोग्लोबिन सक करता है और हीमोग्लोबिन से जो ये CO2 होता है वो बाहर निकलता है। तो अगर जो है मान लीजिए जहां पे एक्सचेंज हो रहा है एल्वियोली, वहां पे अगर परेशानी है या डैमेज हुआ है, तो इम्फाइसीमा स्मोकर्स में ज़्यादा देखा जाता है, तो फिर उसमें भी हो सकता है। मान लीजिए जो लंग्स है उसका कुछ पैच जो है फाइब्रोज्ड हो गया है, मतलब नॉन फंक्शनल हो गया है। किस कारण से हो सकता है? टीबी हुआ हो, या हो सकता है ILD है, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज है, तो इस कंडीशंस में भी हो सकता है। शायद कोई बहुत सारी बीमारियां हैं जो ऐसी जिसमें जो है लंग्स जो है नॉन फंक्शनल होता है, या हो सकता है कैंसर है, लंग का जो है आपको कैंसर है, तो वो एरिया नॉन फंक्शनल हो जाएगा, तो वो एरिया में गैसियस एक्सचेंज जो है नहीं होगा, तो उतना पार्ट अगर ऑक्सीजन नहीं जाएगा तो फिर कहां से जाएगा? तो ऑक्सीजन तो ब्लड में जो है कमी देखने को मिलेगी और फिर उसके चलते आपको, जैसे निमोनिया में भी यही होगा कि एक पैच अगर निमोनिया का बन गया तो वो एरिया ओवरऑल जो है इन्फेक्टेड है, वो डैमेज्ड हो चुका है थोड़ा बहुत, तो फिर उसमें ऑक्सीजन की एंट्री अच्छे से नहीं होगी, तो डिफ्यूजन नहीं होगा, तो इसलिए जो है ऑक्सीजन की कमी हो सकती है। तो ये कुछ कारण है जो लंग्स का जो है कारण है। अब अगर हम बात करते हैं हार्ट के कारण की, क्यों हार्ट इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए, अगर जैसे ही ऑक्सीजन लेता है हीमोग्लोबिन, तो उसको घुमाने वाला जो जनरेटर है, मान लीजिए कि खून की नली में जो है ऑक्सीजन आ गया, हीमोग्लोबिन ले लिया, लेकिन जो जनरेटर है, जनरेटर तो हार्ट है। अब मान लीजिए कि हार्ट का जो इंजन है वो कमजोर है, जैसे कि हम बोलते हैं उसका मसल्स कमजोर है, लाइक DCM, डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी, 60% होना चाहिए, देख रहे हैं 30% आ रहा है, किसी का 25% आ रहा है, तो पंपिंग ही अच्छे से
नहीं हो रहा है, तो पंपिंग अच्छे से नहीं होगा तो सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होगा। अब सर्कुलेशन अच्छे से नहीं होगा तो ऑक्सीजन की ऑब्वियसली कमी आपको होगी, पूरे बॉडी पार्ट्स में मिल नहीं पाएगा, और जहाँ नहीं मिलेगा फिर आपको तकलीफ होगी, एयर हंगर होगा, लैक ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की कमी हो रही। और क्या हो सकता है, मान लीजिए हार्ट जो है पंप करके चारों तरफ ब्लड जो है सर्कुलेट कर रहा है, और जो है ब्लड जो है सबको ऑक्सीजन, हर अंग को ऑक्सीजन और ग्लूकोज न्यूट्रिएंट्स दे रहा है, लेकिन हार्ट के अंदर ही जो वेसल्स है, खून की जो नली है, उसी में अगर ब्लॉकेड है तो वो भी तो हैम्पर हो जाएगा, क्योंकि हार्ट अच्छे से फंक्शन नहीं करेगा, क्योंकि इसको जो मिलना चाहिए, इसका जो ईंधन मिलना चाहिए, ब्लड मिलना चाहिए, ग्लूकोज, शुगर, इसी को अच्छे से प्रॉपर्ली नहीं मिल रहा है तो हार्ट फंक्शन नहीं करेगा, जिसको हम बोलते हैं कोरोनरी आर्टरी डिजीज। तो इस कंडीशंस में भी आपको सफ़र होगा, और आपका जो है सर्कुलेशन जो है सफ़र करेगा, या चेस्ट पेन शुरू हो जाएगा। अब ये जो चेस्ट पेन है, आप क्लासिकली देखेंगे कि जैसे ही चलने लगेगा व्यक्ति तो चेस्ट पेन शुरू हो जाएगा, क्योंकि चलने जैसे ही लगेगा या काम करने लगेगा तो ऑक्सीजन डिमांड जो है शरीर का बढ़ जाता है। जब ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाएगा तो वहाँ पे ब्लड का सप्लाई ज़्यादा होता है, लेकिन ब्लड का सप्लाई तो क्योंकि उस एरिया में कुछ प्लैग बना हुआ है, ब्लड सप्लाई पूरा खुला हुआ नहीं है, कुछ प्लैग बना हुआ है, इसलिए ब्लड जो है पूरा अच्छे से नहीं जा रहा है, फिर आपको चेस्ट पेन शुरू हो जाएगा। एक सॉर्बिट्रेट अगर हम देते हैं, एक दवा जो है सॉर्बिट्रेट देते हैं, जैसे ही जीभ के नीचे बोलते हैं रखने के लिए, उसके बाद 5 मिनट बाद बोलते हैं कि अगर आप चलिए, तो फिर उनको आराम मिल जाता है। इट मीन्स कि ये हार्ट की तरफ जा रहा है। अगर लंग्स की बात करें तो देखिए लंग्स में ब्रोंकियल अस्थमा है, ज़्यादा तकलीफ हो रही है, इनहेलर लीजिए, सैल्बुटामोल, लिवोसैल्बुटामोल, ब्रोंकोडाइलेटर्स, जो सिकुड़ गया है उसको खोलने वाला जो दवा पफ के थ्रू या नेबुलाइजर के थ्रू लीजिएगा, उससे तुरंत आपको आराम मिल जाएगा। इट मीन्स कि ये लंग की तरफ जा रहा है। और भी हार्ट में बहुत कुछ हो सकता है, वाल्व्स में प्रॉब्लम हो सकता है। वाल्व्स मतलब है कि जो हार्ट से जो ब्लड निकल रहा है यूनिडायरेक्शनल एक तरफ जाना चाहिए, लेकिन वो वाल्व्स गड़बड़ है तो फिर लौट के आ जा रहा है, तो अच्छे से सर्कुलेशन नहीं हो रहा है, और सर्कुलेशन नहीं हो रहा है तो ब्लड घूम नहीं रहा है, ब्लड नहीं घूम रहा है तो ऑक्सीजन भी हर जगह जो है टिश्यू सेल्स को नहीं घूम रहा है और नहीं मिल पा रहा है, तो वाल्व्स में भी प्रॉब्लम हो सकता है। अब आते हैं कि इसका वर्कअप जो है कैसे पता करें कि किस कारण से हुआ है। तो सबसे पहले कि अगर हमने बात की कि एनीमिया के चलते, तो आप एक कंप्लीट ब्लड काउंट कराएंगे तो उसमें पता चल जाएगा कि हीमोग्लोबिन कम है, खासकर महिलाओं में देखा जाता है, क्योंकि न्यूट्रिशनल एनीमिया जो है, अच्छे से डाइट अगर नहीं मिलता है उसमें भी एनीमिया होता है, प्रेगनेंसी के चलते, और ये लैक्टेशन में भी जो दूध पिला रही हैं माताएं उनको भी होता है एनीमिया की, या इरेगुलर मेंस होता है, ज़्यादा मेंस हो गया तो उस कंडीशंस में भी एनीमिया होता है। तो एनीमिया अगर खून की कमी हुई तो फिर हीमोग्लोबिन कम, तो ऑक्सीजन जो शक कर रहा था वो कम, तो ऑक्सीजन ब्लड में ओवरऑल कम रहेगा, तो फिर आपको सांस की तकलीफ होगी। और है बाकी कि आप वेट अपना देख ले, वेट चेक कर ले, स्टेमिना है, धीरे धीरे आप जो है आप एक्सरसाइज ये सब करना शुरू करें ताकि धीरे धीरे स्टेमिना आपका बढ़े। अगर लंग्स और हार्ट के कॉज पे आते हैं तो सबसे पहले लंग्स के लिए अगर शुरुआती इन्वेस्टिगेशन में हम लोग एक चेस्ट एक्सरे कराते हैं, चेस्ट एक्सरे से बहुत चीज़ पता चल जाएगा, जैसे कि हाइपर इन्फ्लेटेड लंग्स अगर मिलता है, जो शैडो होता है बहुत काला वाला जो शैडो होता है लंग्स का, अगर ज़्यादा दिख रहा है इट मीन्स कि एम्फाइसेमा है या एस्थमा है, ये सब हो सकता है, तो वो भी हम देख सकते हैं। कुछ मास वास है कि नहीं, ट्यूबरकुलर फोकस है कि नहीं, वो भी हम देख सकते हैं एक्सरे में, हालांकि फुल्ली कंफर्म तो नहीं बताएगा, बाद में हमको सीटी टेस्ट करना पड़ता है, लेकिन इनिशियल इन्वेस्टिगेशन ये कर सकते हैं। लंग्स का कैपेसिटी कितना कमा है, रिस्ट्रिक्टिव लंग डिजीज है, आईएलडी है, या ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज है, जैसे कि ब्रोंकियल एस्थमा है और ब्रोंकाइटिस है, तो इसको पता करने के लिए हमें स्पाइरोमेट्री, वो फूकने वाला जो टेस्ट होता है वो बोल सकते हैं कि आप फूकने वाला टेस्ट करा लो, उससे आपका आ जाएगा, तो स्पाइरोमेट्री करा सकते हैं, चेस्ट एक्सरे करा सकते हैं। और अगर फर्दर बढ़ना है हमको लंग्स का कॉज को और पता करने के लिए तो फिर सीटी स्कैन हम करा सकते हैं। बात अगर करते हैं हार्ट के लिए, तो हार्ट का कॉजेज में जो है, अगर हार्ट फेलियर है, मान लीजिए पंप जो है फेल कर चुका है, पंप जो है फेलियर है या कॉन्जेस्टिव हार्ट फेलियर है, तो हार्ट फेलियर को पता करने के लिए एक ब्लड टेस्ट होता है, बीएनपी होता है, ब्रेन नाइट्रोयूरेटिक पेप्टाइड, ये आप टेस्ट कर सकते हैं। ये अगर बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ये आपको बता देगा कि हार्ट के चलते है, नॉट लंग्स का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है। दूसरा है कि अगर आपको लग रहा है कि वाल्व्स का प्रॉब्लम हो रहा है, वाल्व्स के चलते हो रहा है, तो इस कंडीशंस में, या हार्ट के अंदर होल्स होता है, छेद हुआ, एसडी वीएसडी बहुत बार होता है, तो ब्लड मिक्स करता है, तो मिक्स करेगा तो शुद्ध ब्लड और अशुद्ध ब्लड दोनों अगर मिक्स कर गया तो आपको फिर ऑक्सीजन की कमी हो सकती है, क्योंकि प्योर आपको तो ब्लड नहीं मिल पा रहा है शरीर को। तो
इसको चेक करने के लिए और वाल्व प्रॉब्लम चेक करने के लिए आप जो है इकोकार्डियोग्राफी कर सकते हैं, तो वो कराया जाता है। अगर हम बात करें कि जो है हार्ट के अंदर जो खून की जो नसें हैं जो ऑक्सीजन और ग्लूकोज लेके जा रही हैं, उसमें अगर ब्लॉकेड है जो और उसके चलते एंजाइना हो रहा है, चेस्ट पेन हो रहा है, तो उसको पता करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। एक तो हम प्लेन एंजियोग्राफी जो आपको डॉक्टर सजेस्ट करेंगे। पहले तो वो बोलेंगे कि आप ईसीजी कराओ। ईसीजी तो मस्ट है कि ईसीजी तो आप करा ही लीजिए, क्योंकि ईसीजी से एक और चीज पता चल जाएगा कि आपका रेट कैसा है, हार्ट रेट कैसा है, रेगुलर है कि इरेगुलर है। क्योंकि बहुत बार इरेगुलर अगर हार्ट रेट रहता है, एरिथमिया जो बोलते हैं, तो उस कंडीशंस में भी आपका जो है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होता है, क्योंकि हार्ट को उतना टाइम नहीं मिल पाता है। मान लीजिए एरिथमिया हो रहा है, बहुत तेज से कांटेक्ट कर रहा है, तो आपको हार्ट को टाइम नहीं मिल पाता है पूरा ब्लड फिल होने के लिए, और पूरा ब्लड अगर अच्छे से फिल नहीं होगा तो फिर पूरा ब्लड सर्कुलेट नहीं करेगा और ऑक्सीजन की फिर आपको कमी महसूस होगी। तो एरिथमिया पता चल जाएगा आपको ईसीजी से, रिदम पता चल जाएगा। बहुत हद तक ईसीजी से आपको जो इस्कीमिया है, मतलब कि ब्लड जो नैरोइंग हुआ है या जो है पता है कि ऑब्स्ट्रक्शन कुछ है, वो भी आपको आइडिया लग सकता है एसटी चेंजेस देख के। तो ये ईसीजी कराना मस्ट है। साथ में आप इको करा सकते हैं वाल्व देखने के लिए, और साथ में आप अगर उसका एएसडी या वीएसडी है, कोई उसमें होल है या छेद है, तो ये पता करने के लिए। अब अगर बात करें कि उसका जो आर्टरी में ब्लॉकेड है, इसको कंफर्म करने के लिए तो दो ऑप्शंस है। एंजियोग्राफी करा सकते हैं जो कि फीमोरल से होता है, और वो आपको गाइड वायर अंदर तक जाता है और आपको डाई पुश करके देखता है कि कितना परसेंटेज ब्लॉकेज है, तो ये भी करा सकते हैं। एक दिन लगता है, इसमें भर्ती होना पड़ता है। या आप सिटी एंजियोग्राफी, जो कि आजकल काफी ज्यादा प्रचलन में है, कि पेशेंट को ज्यादा तकलीफ नहीं होती है, इतना बड़ा तार अंदर नहीं जाएगा, ये सब नहीं होता है, सीधे सिटी स्कैन मशीन में जो है उनको ले जाया जाता है, और एक जो है सिंपल सा एक वेन पंक्चर करके एक डाई पुश कर दिया जाता है, 5-10 मिनट में ये हो जाता है। तो ये बहुत नॉन इन्वेसिव प्रोसीजर है, ज़्यादा इसमें परेशानी का नहीं है, और सेम डे आपको 2 घंटे में छोड़ दिया जाता है। तो सिटी एंजियोग्राफी इज मच मोर बेटर। अब जैसे ही लगता है कि हार्ट का कुछ प्रॉब्लम है, तो पहले तो ईसीजी होता है। ईसीजी में अगर एसटी सेगमेंट में अगर हम चेंजेस देखते हैं, या डिप्रेशन हुआ या इस्कीमिक चेंजेस देखें, तो फिर हम बोलते हैं पेशेंट को कि आप टीएमटी टेस्ट कराओ, ट्रेडमिल टेस्ट है, या इसी को स्ट्रेस टेस्ट बोलते हैं। तो इसमें क्या है कि पेशेंट को जो है बोला जाता है, ईसीजी का जो है मॉनिटर लगा रहता है, और वो पेशेंट ट्रेडमिल पे दौड़ता है और वो खुद बताएगा। स्पीड जो है ट्रेडमिल का बढ़ाया जाता है, और किस स्पीड पे जो है उसको तकलीफ होना शुरू हो गया, मान लीजिए कि जो हम टारगेट था वो नहीं पहुंच पा रहा है, उससे पहले ही पेशेंट को जो है तकलीफ होने लगा या सांस फूलने लगा, तो हम रोक देते हैं और फिर बोलते हैं कि ये जो है पॉजिटिव है, तो ट्रेडमिल टेस्ट पॉजिटिव बोलते हैं। फिर उसके बाद जो है हम देखते हैं कि इन पेशेंट का चांसेस है कि इनका ब्लॉकेज निकलेगा। तो ब्लॉकेज में भी है कि अगर 70% या 70 से ऊपर अगर परसेंटेज रहता है ब्लॉकेज का, तब जाके सिम्टम्स होता है। लेस देन 70% में यूजुअली सिम्टम्स नहीं देखने को मिलता। तो फिर इसके बाद जो है हम लोग बोलते हैं कि सिटी एंजियोग्राफी करा लीजिए, या एंजियोग्राफी अपने जो है कार्डियोलॉजिस्ट से मिलकर ये कराएं डिस्कस करके। और सिटी एंजियोग्राफी और या प्लेन एंजियोग्राफी आपको बता देगा कि कितना परसेंटेज ब्लॉकेज है, और ब्लॉकेज के हिसाब से ट्रीटमेंट क्या होगा। वेदर यू शुड गो फॉर मेडिकल मैनेजमेंट, मतलब दवा से इलाज होगा, या आपको जो है एंजियोप्लास्टी मतलब स्टेंट लगाने की जरूरत है। एंजियोप्लास्टी मतलब है कि स्टेंट लगाना और उस एरिया को ओपन कर देना, या बहुत ज़्यादा अगर ब्लॉकेड है 90% 100% इस तरह से अगर ब्लॉकेज है, अब बहुत मल्टीपल ब्लॉकेज है, तो फिर आपको बोला जाएगा कि आप बाईपास ग्राफ्टिंग करा लीजिए। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दूसरे लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि उनको भी एक सही जानकारी मिले इस बारे में। थैंक यू सो मच। जय हिंद।